धीरे धीरे क्यों चल रहा है यार जल्दी। नशा छोड़े और जिंदगी से नाता जोड़े। नशा छोड़े जिंदगी से नाता जोड़े। हाँ भाई, ये स्पीकर बराबर चलता है ना? तो ऑन कर लो। तो स्लोगन बजाते हुए एक चक्कर काटना है पूरा गांव का, और एंड में पर्चे बांटते हुए निकल जाना। ठीक है, चलाओ। दारू महक सर। क्या हुआ? तो दारू जैसा महक रहा है, कुछ नहीं? क्या? अरे आपने दारू भी रखी है क्या? बंद करो गाड़ी, बंद करो, जाने दो, बंद करो। अरे नशा मुक्ति अभियान की गाड़ी, खुद दारू पी के चला रहे हो आप, क्या पागलपन है? गाड़ी बंद करो। गजब पगले गाँव में किसी में भी चढ़ा देगा ये। बाहर निकलिए आप। क्या बोल रहे हैं हम? बाहर निकलिए। बाहर दिख रहा है कि पहला चलो बुलाया अभी हम। बंद करो गाड़ी। अरे आप बंद करिए गाड़ी, आप क्या कर रहे हो? अरे एक मिनट, बंद करो जल्दी जल्दी। हाँ हाँ, बाहर निकलिए। चलो। बलिया से ऐसे ही चला के ला रहे, कोई मारा। अब हम लोगों को कैसे पता कि तुम रास्ते में किस किस पे चढ़ाए हो? चक्का देख लीजिए, चढ़ाएंगे तो खून लगा होगा ना। हाँ तो देखेंगे हम। मेरे भाई तो भरोसा रखिए, पुराने खिलाड़ी। एकदम धीरे धीरे चलाना, ठीक है? इतना धीरे कोई गलती से सामने आ जाए तो उस पास बचने का मौका रहे। आई बात समझ में? ये है फॉर्मूला है, हमको लगा खाली हम ही को पता है। बहुत समानता है हम दोनों में। देखिए बकवास तो करिए मत, गांव का एक चक्कर लगाइए और निकलिए। चलो चलाइए, आराम चलाना। चलो। फुलेरा किस तरफ पड़ता है? देखिए। अरे भाई तुम फुलेरा में ही हो, नहीं होगा आपसे। आपने उधर बाहर आ जाइए। क्या बोले हम, भरोसा रखिए, पुराने खिलाड़ी। अच्छा ठीक है, निकलिए। आगे से बाएं लेना। नशा छोड़े जिंदगी से नाता जोड़े। अरे आराम से यार, आराम से चलाना। अरे छोड़ दी तुमने, आराम से चला के ले जाना, ठीक है? आराम से भाई। ऐसे लाएंगे बढ़िया से। अरे अरे क्या कर रहा है? शिट। जिंदगी से नाता जोड़े। शराब